साथियों, आज हम चारों बहनों ने मिलकर छोटी को खाट से उठाकर जमीन पर नीचे लिटा दिया, क्योंकि छोटी हर रोज पुरानी और बेकार बिस्तर पर सोती है। ये सब देखकर हम बहनों को बहुत बुरा लगता है, क्योंकि हम चारों बहनों की शादी हो चुकी है, तो हम चारों बहनें अच्छे बिस्तर पर सोते हैं। लेकिन छोटी के घर की हालत ठीक नहीं है, इसलिए छोटी अपने लिए नया बिस्तर नहीं ला पाई है और पुरानी बिस्तर से ही काम चला रही है। इसलिए हम चारों बहनें मिलकर छोटी के लिए घर पर ही मखमल वाला बिस्तर बनाने लग जाते हैं, क्योंकि हम छोटी से बहुत ही प्यार करते हैं। वह हमारी जान है, इसलिए हम नहीं चाहते छोटी हमारे होते हुए भी पुराने बिस्तर पर सोए। अब मखमल वाला बिस्तर बनकर कंप्लीट होने वाला है, लेकिन उसे देखने से पहले बेटे तुझे तेरी माँ की कसम, अभी तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले और कमेंट में आई लव माँ लिख दे। अब मखमल वाला बिस्तर बनकर तैयार है।